एक तोता रेलवे ट्रैक पर एक छोटा सा सेब का पौधा लगाता है। तोता रोज आता, उस पर पानी डालता, पंखों से हवा करता और उसका ख्याल रखता। धीरे धीरे पौधा बड़ा पेड़ बन गया और उस पर लाल लाल सेब लगने लगे। तोता अब वहीं घोंसला बनाकर रहने लगा और अंडे भी दिए। लेकिन एक दिन उसी पटरी पर तेज रफ्तार से ट्रेन आ गई। तोता उड़कर ट्रेन को रोकने की कोशिश करता है, पर ट्रेन सेब के पेड़ से टकरा जाती है। पेड़ टूट जाता है, घोंसला गिरता है और अंडे जमीन पर बिखर जाते हैं। तोता चिल्लाता है, रोता है, पर अगली सुबह उसी पेड़ की जड़ से एक नया सेब का पौधा निकल आता है। तोता अभी भी रो रहा था क्योंकि किसी ने उसे लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।